देखिए हमारे गांव में यहाँ बहुत ही पानी आ चुका है। हरा आने आगे से अब हम आपको थोड़ा सा आगे देखिए, हमारे भाई साहब थोड़ा रिस्क लेके पानी के पास जा रहे हैं। जीवा डर लगे। देखिए यहाँ बहुत ही खतरनाक लहरें जा रही हैं। आपको बताने वाले, देखो ये पानी कितना आ चुका है। देखो देखो कितना पानी आ चुका है, भयंकर बाढ़ आ चुकी है। ये हमारी चक्की है।